इस कल युग में कोई किसी का मदद तो नहीं करता, उल्टा उसके मरने पे ऐसा डांस करते हैं। इन लोगों का डांस देख के मरा हुआ आदमी भी बोल रहा होगा, हे प्रभु, अच्छा हुआ तूने मुझे इस पापी दुनिया से उठा लिया, अब इन लोगों को भी उठा लो ताकि मेरा लाश सही सलामत शमशान घाट पहुंच सके। और इन लोगों के गांव के लोग इस प्रकार से देख रहे हैं जिस प्रकार से आजकल के युवा क्रोम की वीडियो देखता हो। और भाइयों, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो वरना इस फकीर का बददुआ लगेगा। चल झूठा।